You can't go to sleep feeling like this. I'm sorry for everything, and I know you need space, but I'm here for you. You don't need to feel so lost. Joseph, have I ever told you what my mother was like? ओके तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सब लोग का पार्ट 3 ऑफ दिस गेम द फर्स्ट 3। तो गाइस अभी हम लोग पता नहीं कहाँ पे एग्जैक्टली, बहुत ही डिफरेंट जगह है, बहुत ही खूबसूरत जगह है, मैं बोल सकता हूँ। रात के समय में इतने अमेजिंग स्टार्स हमें दिख रहे हैं हर जगह चारों तरफ, एंड हम लोग पता नहीं अभी ऐसा लग रहा है हम लोग कहीं गैलेक्सी या तो कोई स्पेस में है। तो गाइस अभी सामने कोई तो हमें लाइट दिख रही है, तो मैं उस डायरेक्शन में जाना, चलते आराम से। ओके, बहुत ही सुंदर नजारा। ओके, तो देखते हैं सामने क्या है गाइस, कुछ तो है, पता नहीं क्या है, कोई तो फिश लग रही है शायद से, नॉट श्योर, लेट्स सी। काफी ब्राइट है ये। नहीं नहीं नहीं, कुछ तो डियर है। ओके ओके ओके, ये कोई तो डियर था। You know what it's like not to have a mom at home. And you know how hard that made my childhood. What helped me was watching the birds in the morning before the school bus came. I thought that my mother was one of those birds. And it made me want to be free like her. My mom taught me how to fold origami cranes while she was in the hospital. So I told myself I would fold one every day until I could fly myself. Look, तो ये सारे जो है origami है, ये जो नीचे रखे हुए, तो ये जो story है, जो जो lady है, वो ये story बता रही है कि उसकी mom, मतलब उसके childhood के time पे नहीं थी, and कैसे उसने बोल सकते हैं कि कैसे वो उसके mom के बिना रही, एंड सारी बातें हैं, बहुत ही हार्ट टचिंग वाली बातें हैं, बहुत इमोशनल टॉक्स हो रहे इधर अभी फिलहाल। तो अभी आगे और चलते हैं, लेट्स सी क्या होता है। एक और डियर है शायद ये, यप। आई थिंक वी बोथ हैव ऑलवेज लव्ड एनिमल्स, एंड फॉर मी दैट लव स्टार्टेड विद अ डॉग. Sometimes this Rottweiler would come up to our property line and wait at the fence for me, but only once in a while. I was sure to check every day immediately after school, and it usually ended in disappointment. I would even steal money from my passed out dad just so I could buy these off-brand dog biscuits. Even when she did stop by, she never went beyond the fence. Why was she so scared? ओके, ठीक है, तो अभी हम चलते हैं आगे, एंड हम जानते हैं कि और इस लेडी की लाइफ के बारे में क्या कहना चाहती है। और ये अभी फ़िलहाल जो है पूरे अपने पास्ट में जो उसके एक्सपीरियंसेस है वो बता रही है। लेट्स सी इधर हमें क्या मिलता है। I think my dad was the opposite of your dad in almost every way, except he was in the military as well. He coped with alcohol of every kind. The trailer started falling apart, he got angry, and I withdrew. More and more, I became the weird, quiet kid who made lots of origami birds and carried dog biscuits around. I think we were pretty similar when it came to being the weird kids. And that same sincerity in college was one of the reasons I was so drawn to you. ओके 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 ओके, मतलब एक मिनट गाइस, पहले हम लोग ये पूरा पार्ट ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको पूरा अच्छे से मैं बता देता हूँ कि समरी मैं बता दूंगा थोड़ी बहुत। फिलहाल आगे चलते हैं एंड लेट्स सी। Thank you.
had no real friends, let alone neighbors, since we lived in the middle of nowhere. I should have talked to my teacher, but I was scared what he would do if he found out. As I waited for the school bus one morning, I walked around until I found something in an abandoned shed. Something I can't put into words. ये तो ये शायद से कुछ तो पेंटिंग है, पता नहीं क्या है। Summoned courage I didn't know I had, and I broke into my dad's room and found the key to the shed where he had locked my bike. I'll never forget that feeling of the wind rushing by my ears as the sun rose over fields of wheat. I was flying for the first time. I biked as far as my legs could take me until I found a house that felt friendly, and that felt like home. Those strangers helped me in so many ways. And if it wasn't for them, I wouldn't have found my foster family. And if it wasn't for my parents, I wouldn't have met you. इधर तो कुछ है नहीं गाइस, एंड वापस हम लोग यू नो अपनी जगह पे आते हुए। ओके, तो पता नहीं हम लोग कहाँ पे खड़े हैं। वैसे तो दिखने से तो लग रहा है कि काफी यू नो डीप रहेगा ये ओशन जो भी है, लेकिन पता नहीं हम लोग ऐसे ही घूम रहे हैं इसके ऊपर। ठीक है, तो यू हैव स्ट्रेंथ जोसेफ, and you're not as alone as you think. It's all just so pointless. Just waiting for life to happen. It's like having the home I always wanted is cursed out of my reach. The thought of being a parent myself. How could I do that when I couldn't even be a good son? I'm sorry. I know what you're saying. I just don't know how things will work out. These quiet hours will turn into years. We'll wonder which roads passed us by. Then we'll forge a new road together. Besides, I discovered for myself that one fateful morning where any hopeful road leads to. There may be thorns and mist, but it always leads to the same thing. And what's that? Family. I'm so glad that you're part of my family, Rachel. And I'm glad you're part of mine. And इसी के साथ काफी सारे क्या है ये? शायद से डियर्स है? Yes, सामने जो मैं दिख रहा है, वो सारे डियर है, पूरी फैमिली है। जैसे इसने फैमिली का नाम लिया एंड हमें सामने दिख रहा है पूरी एक फैमिली डियर की। तो अभी हम चलते हैं इनके पास। एंड बहुत ही अमेजिंग। शायद से हमें ऊपर की तरफ जाना है गाइस, इधर से घूम के। ओके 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 ओके, तो गाइस जैसे मैं बता रहा था कि अभी हमने
जो स्टार्टिंग वाला जो पार्ट खेला उसमें जो यू नो नरेशन जो नरेट कर रही थी वो जो लेडी, उसमें उसने उसके खुद के पास्ट के बारे में बताया एंड उसने ये भी बताया कहीं ना कहीं कि वो इस बंदे से कैसे मिली। तो वो जो ये जो लेडी है यू नो ये जो लड़की है वो उस जो लड़का है जो लड़का नरेट कर रहा है, ये दोनों एक्चुअल में हस्बैंड वाइफ है एंड इनकी भी फैमिली है एंड आगे एग्जैक्टली क्या सीन चल रहा है वो नहीं पता, लाइक इतना पता चल गया कि इन दोनों का रिलेशन है एंड कैसे वो यू नो इससे मिली, वो सारी बातें हो रही थी एंड उसके डैड के बारे में भी उसने बताया कि वो काफ़ी इंडल्ज थे यू नो इनटू अल्कोहल एंड वो सब चीज़ें। तो अभी फ़िलहाल हमें जो है फॉक्स की स्टोरी को भी फॉलो आउट करना है। लास्ट पार्ट में गए, इस पार्ट टू में हमने देखा कि इस फॉक्स के जो बेबी से वो यू नो मर चुके थे एंड एक बहुत बड़ा सा एक वुल्फ हमने देखा था, उस हमने उस वुल्फ को चेज़ किया लेकिन वो वुल्फ कहीं पे भाग गया, हमें कोई मिला ही नहीं आगे जाके एंड क्या पता अभी आगे जाके हमें यू नो वुल्फ दिख जाए, क्या हो पता नहीं। तो अभी हम चलते हैं सीधा एंड लेट्स सी हमें क्या एनकाउंटर होता है। ओके तो अभी हमें इन स्टेप्स को क्लाइम करना है, बहुत ध्यान रखना पड़ेगा हमें इस बार। ओके तो गाइस अभी बहुत ध्यान से हम क्लाइम करना है क्योंकि अगर हम गिर गए देन वापस से हमें शुरू से करना पड़ेगा क्लाइमिंग। तो अभी ध्यान से चलते हैं, थोड़े थोड़े गैप्स हैं इनके बीच। अचानक से बैकग्राउंड म्यूजिक बंद हो चुका है वापस से। ओके ठीक है तो आई नो गाइस मैं ये वाला पार्ट काफी टाइम बाद लेके आ रहा हूँ, मतलब इट्स बीन अ वीक सिंस मैंने कोई नया गेम प्ले वीडियो डाला एंड इससे तो बहुत टाइम हो गया द फर्स्ट ट्री के पार्ट टू को डाले हुए। तो आई नो गाइस काफी डिले हो गया था बीच में, लाइक काफी यू नो टाइम मैंने वीडियो नहीं डाला था तो सॉरी फॉर दैट, बट फाइनली हम लोग आ चुके वापस इसके साथ एंड और भी बहुत सारे वीडियोस आने हैं। तो अभी हम लोग जाते हुए कोई दूसरे लोकेशन में एंड अभी लेट्स सी गाइस कौन सा लोकेशन आता है। एंड इसी के साथ काफी अंधेरा एंड काफी बारिश वाला मौसम। knew her last cub would be waiting for her at the first tree. Okay. She was almost there. The rain cascaded onto the jade valley where the entrance to the tree was. Life was protected there, because that's where life began. It was now only a mother and a daughter left. Items from my life still dotted the ground as she moved closer to her destination. And destiny. Okay, तो गाइस ये बंदा बता रहा है कि इसका लास्ट का मतलब इसके जो लास्ट बेबी है वो अभी भी कहीं ना कहीं जिंदा है, कहीं ना कहीं है वो, जो हमें नहीं पता कहाँ पे है तो वो आगे जाके हमें पता चलेगा, लेकिन इसकी लास्ट एक बेबी अभी तक सर्वाइव कर रही है कहीं पे। तो दैट्स रियली अ गुड न्यूज़ क्योंकि मुझे लगा था कि इसके सारे बेबीज जो है वो मर चुके हैं क्योंकि दो बेबीज ऑलरेडी इसके मर चुके हैं एंड अभी जो लास्ट बेबी है वो हमें ढूंढना है। तो लेट्स सी गाइस अभी इधर से आगे चलते हैं एंड बहुत बड़ी खाई, इधर से तो बिल्कुल नहीं जाना हमें, नीचे की तरफ पता नहीं। ओके चलते हैं नीचे, बहुत ही हाई मतलब डीप जंप। ओके तो गाइस काफी अंधेरा है थोड़ा सा, तो शायद से ब्राइटनेस तो वैसे सही रखी है मैंने।
चलते नीचे, थोड़े बहुत स्टार्स ये जो भी हम ले लेते हैं। ठीक है, अभी कहाँ पे जाना है? अभी नीचे शायद से। यप। काफी नीचे आ चुके हम लोग। सामने कुछ तो दिख रहा है गाइस, कुछ तो दिख रहा है, पता नहीं क्या है वो। अगर आप देख पा रहे हो कि नहीं पता नहीं, लेकिन सामने कुछ तो है उस पहाड़ के पीछे, कोई तो घर टाइप है ऐसा लग रहा है। ठीक है, तो अभी अभी थोड़े बहुत स्टार्स हमें दिख रहे हैं सामने दो। यस गाइस, ये रहा, ये सामने आपको दिख रहा है बहुत बड़ा घर है, एंड पता नहीं उसके अंदर क्या है, मतलब लेट्स सी गाइस, उधर हम जाएंगे तभी हमें कुछ आइडिया आएगा उसके बारे में। ठीक है, अभी हम लोग चलते हैं सीधा। शायद से हमें इधर से क्लाइम करना पड़ेगा कहीं से, तो ऊपर जाने के लिए। ओके ओके ओके, इधर कुछ तो है, पहले इधर चलते हैं हम लोग। My dad was super supportive with my college plans, to a point. Things were okay until this terrible accident happened. I guess a forklift flipped over due to a bad axle, and it crushed one of the workers there. My dad didn't eat for days, even though he wasn't directly involved. It devastated him. Not only did it hurt the business, but it just freaked him out. He would talk in his sleep, muttering things about firing people and saying sorry. One fateful day, he approached me, said that since my school search wasn't going well, I should finally be a man and take over the family business. He said one day he was going to die, and that all of his work, sacrifice, and even that man's life would be wasted in vain. I just lost it. Teenage me just exploded at the thought. I screwed up. I said things I shouldn't have. He was having a crisis, and I pretty much spit in his face. ओके, तो ये नीचे जो है एक न्यूज़पेपर है, एंड कुछ हो तो इस न्यूज़पेपर में शायद से जो भी वो हादसा हुआ था, जो भी इंसिडेंट हुआ था, उसके बारे में कुछ दिया हुआ है न्यूज़, एंड पता नहीं अभी उसके डैड जो है वो बहुत बड़े क्या पता कोई बिजनेसमैन हो सकता है, ऐसा लग रहा है। तो फिलहाल तो हमें जो है अभी ऐसा भी हो सकता है कि ये जो घर है ऊपर, ये जो ऊपर जो घर है वो शायद से उस वो जो बंदा नरेट कर रहा है उसी का होगा, क्या पता। क्योंकि फिलहाल जो भी चीज़ें हमें जो भी ऑब्जेक्ट्स हमें दिख रहे हैं इस पर्टिकुलर जगह पे, वो उसके ड्रीम के रिलेटेड ही है। ओके, तो हम लोग आगे नहीं जा सकते, ये ऐसे ही है, मतलब ये शायद से उनका घर नहीं है, ये शायद से उनकी फैक्ट्री या कुछ तो लग रही है, जहाँ पे वो सारे काम जो
सारे जो भी ऑपरेशंस है, जो भी काम करते हैं ये लोग वुड्स को लेके, ये वो जगह है। ठीक है, तो फिलहाल तो हमें पता नहीं कहाँ कौन से डायरेक्शन में जाना है। ओके, ये रहा, कुछ तो है इधर। ओके, एग्जैक्टली क्या है पता नहीं, कुछ तो पिक्चर्स है, कुछ तो लगा हुआ है पेपर्स, पता नहीं ये बोर्ड में। एंड ये कोई तो बेड है, हॉस्पिटल बेड, हाँ ओके हॉस्पिटल बेड है। ठीक है, ठीक है, सामने का इस एक लाइट दिख रही है, तो अब चलते उधर। Was that the last time you talked to him? No, I called on holidays, and he would call on my birthday. I guess we acted like nothing ever happened, which was stupid. Didn't want to ask about his lumberyard, and I'm sure he didn't want to ask about my job search. I never went back and visited. I think the last conversation we had was about what movies we had seen, and what exactly a best boy is in the credits. I thought he would be here so much longer. Okay, so... तो जब से मतलब जब इसके डैड ने उसको बोला कि यू नो अब तुझे ये बिज़नेस को टेक ओवर करना है, तब आई गेस कुछ यू नो कुछ बातें हो गई थी इनके बीच जो नहीं होनी चाहिए थी। एंड उस टाइम से आई गेस ये जो बंदा है वो उसके डैड को छोड़ के कहीं चला गया था, ऐसा कुछ तो लग रहा है। एंड अभी जो कन्वर्सेशन थी, अभी जो नरेशन था, उसके बारे में था कि क्या मतलब तुम दोनों बात करते हो या ये या वो। नो, जब से ये लोग सेपरेट हुए, ये और उसके डैड, तो तब से ये लोग बस फ़ोन पे ही मिलते हैं। तो अभी फ़िलहाल तो ये समझ में आ रहा है। एंड इसका लास्ट कब, इसका जो लास्ट बेबी है, जिस यू नो जो हम सोच रहे थे कि ये सर्वाइव करेगा लास्ट बेबी, वो भी इधर है। मतलब ये तो ओ शिट।
journey to the first tree. But sometimes, I'm not sure I'm ready to take that first step. You already have my love. The first tree awakens and gently asks if there is one last message the fox wants to tell her children. I guess ye say it, I'm not sure. Her journey was over, but I have no idea. It was only a dream, a distraction from tomorrow. I don't think dreams normally bring back to memory so many important feelings. Maybe it was just a dream, but it was also a gift. Yeah, I suppose. But tomorrow we're getting on a plane to the last place on Earth I want to be. The only person that would have made the trip worth it is gone. You're going to see him and be with him one last time before you say goodbye. I have one last quote for you by Emerson, sealed in an imaginary letter from me to you. It is the secret of the world that all things subsist and do not die, but only retire a little from sight and afterward return again. Go to sleep, my love. We have a big day tomorrow, but I'll be there with you every step of the way. Thank you. Thanks for listening. Good night, Rachel. Good night, Joseph. Okay, तो guys, शायद से हम लोग वो जो बंदा नरेट कर रहा था शायद से हम लोग वो बने हुए अभी ऐसा ही लग रहा है मुझे. I'm not sure guys, ये पूरा नज़ारा जो है शायद से वही हो सकता है. एंड ये पता नहीं कौन है, ये रेचल है पता नहीं. एक मिनट guys. ओके, ब्राइटनेस तो काफ़ी सही है लेकिन कुछ दिख नहीं रहा, अंधेरा है. अभी हम लोग चलते बाहर. ओके, तो गाइस जो फॉक्स वाली स्टोरी है वो हो चुकी है ख़त्म. वो एक ड्रीम था ये बंदे का, लेकिन जो भी था बहुत ही इमोशनल था, बहुत ही यू नो हार्ट टचिंग था. एंड अभी हम लोग जो है कम्प्लीटली डिफरेंट यू नो स्टोरी में आ चुके हैं. ओके, इसी के साथ दरवाज़ा खुलते हुए एंड बाहर जो है बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है लेकिन बहुत ही अच्छा है. ये रात का समय एंड सामने कुछ तो लाइट है, पता नहीं क्या बोल सकते उसे. ओके
ओके तो गाइस हम लोग ये वाला पार्ट इधर ही एंड कर रहे हैं एंड ओके ओके तो गाइस अभी जो स्टोरी है वो काफ़ी यू नो चेंज हो चुकी है. हम लोग यू नो कौन सा कैरेक्टर बन के खेल रहे हैं वो नहीं पता. शायद से हम लोग जो बंदा नरेट कर रहा था वो बन के खेल रहे हैं या फिर कम्प्लीटली डिफरेंट स्टोरी है, आई एम नॉट श्योर. इसमें कहा गया तो है कि हम लोग स्टार्टिंग में फॉक्स वाली स्टोरी खेलने वाले हैं, नेक्स्ट जो है हम लोग कोई दूसरी स्टोरी खेलने वाले हैं दूसरा कैरेक्टर बन के. तो ये शायद से वही वाला है, लेकिन इसकी जो स्टोरी है वो क्या है वो हमें पता चलेगा नेक्स्ट वीडियो में आगे खेलने के बाद. तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे देन डू हिट द लाइक बटन, डू शेयर, डू कमेंट, मेरी एक्शंस बताइए कि आपको कैसा लगा, यू नो जो फॉक्स का जो एंडिंग था वो जो भी चीज़ें थी, डू लेट मी नो. एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू गेम स्टार. तो मिलेंगे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो के साथ. टिल देन टेक केयर, स्टे हैप्पी एंड सी यू सून गाइस.